मैं इतना ही कहना चाहूँगा, अगर एक शब्द में भारतीय जनता पार्टी की सरकार के लिए कुछ कहना हो तो ये जो डबल इंजन की सरकार विगत 5 वर्ष चली है, जिसमें नरेंद्र मोदी जी केंद्र में और रघुवर दास जी स्टेट में रहे हैं, राज्य में रहे हैं, इससे विकास की गति दोगुनी हुई है। तो ये जो विकास गाड़ी है, ये भारतीय जनता पार्टी की पहचान है। भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व तो उसी गाड़ी में सवार है जिस गाड़ी में विकास की इंजन लगी हुई है। वही हमारे जो विपक्षी हैं वो बैलगाड़ी, BAIL बैलगाड़ी में सवार है।